ਤੁਸੀਂ ਲੰਪੀ ਸਕਿਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ 1.5 ਲੱਖ ਗਊ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਾਰੀ ਜਾ ਚੁੱਕੀ ਆ ਪਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਅੰਕੜੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਅੰਕੜੇ ਕੁਝ ਹਜ਼ਾਰ ਦੱਸ ਰਹੀ ਆ 6 ਤੋਂ 7000 ਅੰਕੜਾ ਦੱਸ ਰਹੀ ਆ ਕੀ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਜਾਣਬੁੱਝ ਕੇ ਅੰਕੜੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸਹੀ ਅੰਕੜੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਛਪਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਸਰਕਾਰ ਚਲਾਉਂਦੀ ਹੋਵੇ ਉਹ ਤੋਂ ਬਹੁਤੀ ਚੰਗੀ ਉਮੀਦ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਵੀ ਜੇਕਰ ਆਪਣੀ ਸਮਾਂ ਮੌਜੂਦੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਸਕੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਹੋ ਸਕੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸੋਚ ਮੰਨ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਚੰਗੀ ਸੋਚ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੋਢੇ ਦੇ ਨਾਲ ਦੁੱਖ ਦੀ ਘੜੀ 'ਚ ਮੋਢਾ ਨਹੀਂ ਲਾ ਕੇ ਖੜਾਂਗੇ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਸਾਡੇ ਤੇ ਲਾਠੀ ਚਾਰਜ ਵੀ ਕਰਾਉਣਗੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਵੀ ਦੇਖਣੀਆਂ ਪੈ ਸਕਦੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਮੁਸ਼ਕਲ ਦੀਆਂ ਘੜੀਆਂ ਦੇਖਣੀਆਂ ਪੈ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ ਸਾਡਾ ਏਕਾ ਹੋਣਾ ਪਹਿਲਾਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਹਵਾਰੇ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ 7 ਲੱਖ ਬੰਦੇ ਨੇ ਚੱਬੇ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਇੱਕ ਚੁਣਿਆ ਸੀਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਜਿਹਨੂੰ ਪੂਰੀ ਕੌਮ ਭਰੋਸਾ ਕਰਦੀ ਹੋਵੇ ਸਾਡਾ ਆਗੂ ਉਹ ਹੋ ਜਾਣ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਹਤੇ ਪੂਰੀ ਕੌਮ ਭਰੋਸਾ ਕਰੇ ਉਹ ਸਾਡਾ ਆਗੂ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਤੇ ਪੰਥਕ ਮਸਲਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਸਲੇ ਹੋਣ ਜਿਹੜਾ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਤੁਰ ਸਕੇ ਤੇ ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਦੀ ਹੱਕ ਹਕੂਕ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕੇ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਪੰਜਾਬੀ ਲੋਕ ਚੈਨਲ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਮੈਂ ਸੰਸਾਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਆ ਕਿਸਾਨ ਦਿੱਲੀ ਦੀਆਂ ਵਰੂਹਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੀਆਂ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਡਟ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਇਸ ਵਾਰ ਗੁੱਸਾ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਨਾ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਆ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਮੰਗਾਂ ਮੰਗੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਕਿ ਦੁੱਧ ਦੇ ਰੇਟ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਦੁੱਧ ਉਤਪਾਦਕਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣ ਹਰ ਕੋਈ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਇਸ ਧਰਨੇ ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਪਹੁੰਚ ਰਿਹਾ ਹੈ 26 ਜਨਵਰੀ 2021 ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਲਾਲ ਕਿਲੇ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੇਸਰੀ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਚਲਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਦੀ ਮੇਨ ਸਟੇਜ ਦੇ ਕੋਲ ਮਾਹੌਲ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਵਰਦੇ ਪੱਥਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਜਜ਼ਬਾ ਦਿਖਾਉਣ ਵਾਲੇ ਜੱਗੀ ਬਾਬਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ ਇੱਥੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਧਰਨੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਦਿੱਲੀ ਦਾ ਮੋਰਚਾ ਲੜਿਆ ਕਿਸਾਨਾਂ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਲੜਿਆ ਗਿਆ 1.5 ਸਾਲ ਲੰਬਾ ਮੋਰਚਾ ਚੱਲਿਆ ਅੱਜ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸਾਨ ਪੂਰੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਇਆ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਬੈਠਾ ਦਿੱਲੀ ਵਾਲਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾਉਣ ਦੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਦੇਖੋ ਜੀ PDF ਵੱਲੋਂ ਸੱਦਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੰਮੀ ਸਕਿਨ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਨਾਲ ਗਾਈਆਂ ਦਾ ਨਫਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਅਤੇ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦਾ ਅਤੇ ਦੁੱਧ ਦੇ ਰੇਟ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਾਂ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂਕਿ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਕੰਨ 'ਤੇ ਜੂੰ ਨਹੀਂ ਸਰਕਦੀ ਉਸ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਗੂੰਗੀ ਬੋਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਤੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਜਦੋਂ ਨਾ ਕੋਈ ਸੁਣੇ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਰੋਸ ਮੁਜ਼ਾਹਰੇ ਧਰਨੇ ਲਾਉਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਕੋਈ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਧਰਨੇ ਲਾਉਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਉੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਬੈਠਣ ਦਾ ਕੋਈ ਚਾਅ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ 1.5-2 ਲੱਖ ਗਾਈਂ ਜਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦੀ ਭੇਟ ਚੜ੍ਹ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸ ਇੱਕ ਡੰਗਰ ਮਗਰ ਅਤੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹੋਵੇ ਚਾਹੋ ਕਿਸਾਨ ਹੋਵੇ ਫਾਰਮ ਵਾਲੇ ਵੀਰ ਹੋਣ ਜਿਹਦੇ ਇੱਕ ਡੰਗਰ ਦੇ ਮਗਰ 50,000 ਰੁਪਇਆ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਪਿੱਛੇ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ 35 ਰੁਪਏ ਦੁੱਧ ਦਾ ਰੇਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਉਸ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਬੈਠੇ ਹੈ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਕਲੀ ਦੁੱਧ ਬਣਾ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਚੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅਸਲੀ ਦੁੱਧ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਪਸ਼ੂਆਂ ਨੂੰ ਪਾਲ ਕੇ ਦੁੱਧ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦਾ ਜਦੋਂ ਉਹ ਡੈਰੀ 'ਤੇ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਦੁੱਧ ਵੇਚਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਡੰਗਰ ਦੇ ਨਾਲ ਅਪ ਤੋਂ ਸਵੇਰੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਦੁੱਧ ਦਾ ਰੇਟ ਨਹੀਂ ਪੂਰਾ ਮਿਲਦਾ ਪਰ ਨਕਲੀ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਦੁੱਧ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮਠਿਆਈਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਪਨੀਰ ਬਣਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਗਾ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਣਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਦੁੱਧ ਬਣਾਇਆ ਨਕਲੀ ਦੁੱਧ ਤੋਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਠਿਆਈਆਂ ਹੋਣ ਚਾਹੋ ਪਨੀਰ ਹੋਵੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚਾਹੋ ਦਹੀਂ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਕਲੀ ਦੁੱਧ ਤੋਂ ਤਿਆਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ ਉਹ ਕਿ ਸਿਹਤ ਲਈ ਹਾਨੀਕਾਰਕ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਅਸਲੀ ਦੁੱਧ ਉਹਦੀ ਕੀਮਤ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ ਜਿਹੜੀ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਲੰਪੀ ਸਕਿਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ 1.5 ਲੱਖ ਗਊ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਾਰੀ ਜਾ ਚੁੱਕੀ ਆ ਪਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਅੰਕੜੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਅੰਕੜੇ ਕੁਝ ਹਜ਼ਾਰ ਦੱਸ ਰਹੀ ਆ 6 ਤੋਂ 7000 ਅੰਕੜਾ ਦੱਸ ਰਹੀ ਆ ਕੀ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਜਾਣਬੁੱਝ ਕੇ ਅੰਕੜੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸਹੀ ਅੰਕੜੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਛਪਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਦੇਖੋ ਜੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਕਦੇ ਉਹ ਸਹੀ ਵਾਅਦੇ ਦਾਅਵੇ ਕਰਦੀ ਆਈ ਹੈ ਪਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਡੇ ਲਈ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੋਚ ਹੈ ਉਸੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਟੀਮਾਂ ਬਣਾਈਆਂ ਕੋਈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਟੀਮਾਂ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਣੀਆਂ ਸੀ ਉਹ ਫਾਰਮਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ
वह घर पिंडां दे विच जाके वह जो मैडिकल सहूलत जिहड़ियां गाइयां नूं ते पशुआं नूं मिलनी चाहीदी सी वह आप दे आप किवें इदां कह रहे ने भी इह जिहड़ी हज़ार गऊ मरी है तो उन्होंने कहना कल्ला कुर्सियां ते बह के दसता पर उन्होंने कीड़ी टीम है जिहड़ी पिंडां ते फार्मां दे विच जाके उहदी जिहड़ी पूरी जानकारी लैती उह कीड़ी सरकार दे बंदे आए वह कीड़ी टीम सी जिहड़ी आके उहदी जानकारी लैती डेढ़ लाख गऊ जिहड़ी मरी है तो उत्थों बैठे ऐलान करी जांदे ने पर उन्हां दी मैं उहदी टीम नहीं देखी उन्हां दी कोई कमेटी नहीं बनाई देखी जे कोई पिंडां दे विच नहीं उपड़ी वह किसी फार्मां ते नहीं गई तो वह किहड़े दावे नाल कह सकदे ने भी इह एक हज़ार गऊ मरी है मतलब सरकार जानबूझ के नहीं कर रही सरकार की नलायकी सामने आ चुकी है बिल्कुल क्योंकि पहला बादल आए कैप्टन आए हुण जिहड़ा केंद्रीय बाल दी सरकार आई है वह हमेशा भावें भगवंत मान मुख्यमंत्री होवे हो हमेशा वह दिल्ली तो जिहड़ी सरकार दिल्ली तो आ के पंजाब नूं होवे जो कोई चलाउण वाली जिहड़ी दिल्ली तो सरकार चलाउंदी आई है वो पुरातन समय के सिखा दे नाल उस टाइम पर जो गलों टायर पा के साड़े गए जो सानू उदो इंसाफ नहीं दिता हूँ असी बहुत ही चंगी भी उम्मीद नहीं रख सकते ज जिहड़ी सरकार मुख्यमंत्री पंजाब दा होवे जिहनू दिल्ली सरकार चलाउंदी होवे उह तो बहुत ही चंगी उम्मीद नहीं रख सकते भी जेकर अपने समा मौजूदे सरकार दे विच रह के इन्हां दे हालातों इन्हां दीआं मंगां नूं मन्निया जा सके तां असी हो सके इस चीज़ नूं सोच मन सकते हैं भी चंगी सोच है उन्होंने बाबा जी विधानसभा चोणां दे वेले पंजाब दे लोकां वल्लों एक सियासी बदलाव की उम्मीद दे विच जिहड़ियां वोटां पाईआं गईआं सी वादे कीते गए सी कि पंजाब दे विच लगदे धरने खत्म कर दित्ते जाणगे पर धरने प्रदर्शन उस तरह के नाल जारी ने किस तरह आ सकदा पंजाब दे विच जेकर असल सियासी बदलाव लैके आना होवे किस तरह वह कायम किया जा सकदा देखो जी पहली गल तां सानू चाहो मजदूर होण चाहो किसान होण चाहो हिंदू होण चाहो मुसलमान होण पहली गल तां साडा प्यार तवा साडा एका चाहीदा जिस तरह दिल्ली के बार्डर से दिल्ली दीआं बरूहां ते बह के असीं अपना प्यार एके दे नाल वो भावें मजदूर होवे चाहो मुसलमान होवे चाहो हिंदू होवे असी जिन्ना चक उन्हां नूं कलावे च लैके नहीं चलते उन्ना चर ऐसे अंदोलन जितने मुश्किल दीआं घड़ियां बन जांदियां जिन्ना चर अपना आपच दी प्यार थवाक नहीं रखांगे तो मोर्चे नहीं जितते जाते जे असी अपने च प्यार थवाक रखांगे तो अपनी सोच बरकरार रखांगे तो ऐसे अंदोलन दिल्ली वांगू जित सकदे आ 26 जनवरी 2021 नूं लाल किले ते केसरी निशाना झुलाया जांदा है उस तो बाद एकदम माहौल जिहड़ा खराब हो जाता है बरदे पत्थरां दे विच तुहाडे वल्लों एक जज्बा दिखाया जाता है उस तो बाद उस जज्बे तो बाद किते हौसला तो नहीं टुटिया किते मन दे विच भय तो नहीं आया कि उस तरह की स्थिति फिर खराब हो सकती है क्योंकि तुसीं अक्सर धरनिआं दे विच आउंदे हो किते मन दे विच इह भय तो नहीं आया कि जेकर स्थिति फिर खराब होगी तो की होगा पहली गल तो यह कहनी चाहुंदा मैं परमात्मा ते भरोसा रख के कहना है गुरू ते हमेशा अपने ते भरोसा रखना माड़ी गल हो सकती है अपने ते भरोसा रख के मैं गुरू ते भरोसा रख के गल कहना है पर इस तरह सरकारां दे नाल जदों हुण 750 बंदा अपना शहीद हो गया अपना नफा नुकसान होया साडे NRI भरावां वल्लों हरेक संस्था वल्लों चाहो वह बाबा कश्मीर सिंह भूरी वाले होण बाबा अमृतसर पटियाले वाले होण बाबा रवन सिंह दिल्ली वाले होण बाबा रवन सिंह दिल्ली वाले होण चाहो होर भी संस्थावां होण साडे NRI भरावां वल्लों योगदान पाया गया पर उत्थे आ के कई बारी ठेस पहुँचती है जदों थोड़ा एक हो के नहीं जदों लड़ते भावें सेंटर की सरकार होवे अगे भी भावें मेरे को इस वक्त भावें कोई डंगर पशु नहीं रख्या पर मेरे मालक की कृपा नाल मेरे अंदर कोई जज्बा भरया है पर जेकर असी आपदे भरावां किसान भरा ने जिन्हां दे फार्मां दे अज फार्म खाली हो गए गऊआं दे जे असी एक दूजे भरावां दे नाल मोढे दे नाल दुख की घड़ी च मोढा नहीं ला के खड़ांगे तो सरकारां साडे ते लाठीचार्ज भी कराउणगीआं सानू जेलां भी देखणियां पै सकदियां सानू मुश्किल दीआं घड़ियां देखणियां पै सकदियां ने साडा एका होना पहला जरूरी है तो ऐसिया सरकार चुका सकते हैं तो दुध का रेट इन्हों का जोड़ा सही है वह मिलना चाहिए तो नकली दुध बंद होना चाहिए एकता की गल की कि कट्ठे होकर जी लड़ाई समय दकूमतों के आप लड़ सकते हैं पर जेकर किसान लीडरशिप की ही गल की जाए कई लोग सवाल करते हैं किसान लीडरशिप भी एक नहीं हैगी क्योंकि काफ़ी वही गिणती देसान धरने के दिग्गज आगू मने जाते पोलीटल पार्टी बना के इलैक्शन लड़ चुके हैं एक धड़ा जोड़ा इलैक्शन नहीं लड़िया वह इलैक्शन लड़न वाले आगू इस धरने के नहीं है ताकत कमजोर हुई है किसानों की क्योंकि एकता इन्हों भी दिख नहीं रही जिमें सियाण की कहावत है क्योंकि भाई नंद लाल जी कहते हैं अगे समझ चलो नंद लाला पाछे सो बीती
जो उस टाइम दिल्ली संघर्ष तो बाद चोणां च आए किसान भरा उस तो बाद कोई किसी की सरकार बनी चाहो केजरीवाल की बनी चाहो निम्मी तीजी धिर लिया गई तो उस तो बाद बदलाव हो के बदलाव चाहे तो बदलाव लिया गया उस तो बाद भी गल सिरे लगती नहीं दिसी तो उस तो बाद भाई नंद लाल कहें अगे समझ चलो नंद लाला पाछे सो बीती जो बीतनी वो घड़ी बीत की अगे सानू हुण दे समय दे विच जिवें अज साडा मोर्चा लग्या अगे तो सोच समझ के उस तरह चलना चाहिए सानू जित गुरु नानक साहब महाराज साडी जित चोली पाउणगे असी जितांगे। जदों दिल्ली मोर्चा चलिया नवंबर दे विच दिल्ली वालों चाले पाए गए वड्डा समर्थन किसानां नू मिलिया चाहे मजदूर वर्ग का होवे उसका समर्थन भी वड्डी गिणती दे विच मिलिया। हुण भी संघर्ष जिहड़े ने चल रहे ने जेकर वड्डा संघर्ष चंडीगढ़ दे विच जां दिल्ली दे विच दुबारा करना पैंदा उस तरह का हजूम जिहड़ा किसान आगू जुटाउण दे विच कामयाब होणगे। देखो जी जेकर दिल्ली वालों जाना पिया क्योंकि गुरसिख दा जिहड़ा कहावत है गुरसिखां दी जिहड़ी रीति रिवाज ने क्योंकि पहला तो जो पंज प्यारे अमृत छकाउंदे ने उन्हूं पुछदे ने भी जेकर गुरु नूं जे अपने पंथ दे कौम दे लई सिर दी लोड़ पैगी तां दे सकदे हो क्योंकि पहला मरन कबूल ला जीवन की सडास सानूं गुरु साहिब उह सिखाउंदे ने सिर तर तली गली मेरी आओ ज्यों तो प्रेम खेलण का चा भी जिहनूं प्रेम खेलण का चा उह सिर धर के तली ते आवे पर जेकर दिल्ली सानू दुबारा जाण दी लोड़ पैगी पर साडा आगू उह होणा चाहीदा है जिहड़ा सिर रख के तली ते तुर सके ते सरकार नूं अपने जवान दे जरिए ते अपने टेबल टॉक दे जरिए उहनूं हरा सके साडा आगू उह होणा चाहीदा जिहदियां लत्तां कमजोर ना होण टेबल टॉक दे विच माहिर होवे कोई आगू दिख रिहा क्योंकि सवाल आगूआं ते बहुत वड्डे ने लोक सवाल आगूआं नूं भी बहुत वड्डे लै रहे ने कोई आगू अज के टाइम दे विच जे जग्गी बाबे नूं कोई पुछिया जावे अगवाई करने वाला दिख रहा कोई? देखो जी उह संगत ने तय करना है जिवें पिछले समय दे विच क्योंकि पंथ के जिवें किसान मजदूर एक तद एक स्टैंड अलग है धिरां हुंदियां जथेबंदियां हुंदियां ने उन्हां दे तरीके लड़न दे कानून दे जरिए अलग अलग हुंदियां सिस्टम जिवें कोई इदां दा जगतार सिंह हवारे नूं जिवें 7 लाख बंदे ने चब्बे की धरती ते इक चुणिया सीगा उन्हां नूं इस तरह का कोई साडा जिहनूं पूरी कौम भरोसा करदी होवे साडा आगू उह हो जाणा होना चाहिए जिहते पूरी कौम भरोसा करे वह साडा आगू होवे जिहड़ा साडी कौम नूं ते पंथक मथलियां नूं लैके वह किसी भी तरह के मथले होण जिहड़ा अगे लैके तुर सके ते साडी कौम की हक हकूक की गल कर सके। लास्ट सवाल है बाबा जी किसानी हकों नूं लैके मजदूर के हकों नूं लैके डेयरी उत्पादकों के हकों नूं लैके जेकर पंजाब नूं कोई सुनेहा देना होवे अगली लड़ाई दे लई कुछ भी कहना होवे की कहो? अगली लड़ाई दे लई यही है जो कि साडे सियाणे सचुजे जिहड़े कोई किसानी संघर्ष दे विच जां लंबे समय तो संघर्ष विच दे जूझदे आए ने जिहड़े उह हालातां नूं जिहदे करके साडा नौजवानी दा घाण भी ना होवे साडा नफा नुकसान भी ना होवे इस तरह दा जिहदे उत्ते पहली गल साडा जेकर सानूं जिहड़ियां पिछली बार जिवें सानूं 31 जथेबंदियां नूं बुलाया गया सी साडी जथेबंदी साडे आगू उह होण जेकर सानू टेबल टॉक ते बहा के वह ऑनलाइन होना चाहिए जिहड़ा टेबल टॉक किते भी हुंदा साडा ऑनलाइन होना चाहिए जिहड़ी टेबल टॉक ते भी हरा सके जेकर सानू दिल्ली वल जाण दी लोड़ पैगी साडे मोर्चे ते बह के सानू जितण दी प्राप्ति दी लोड़ पवे उत्थे भी खरे उतर सकीए असीं। बहुत बहुत शुक्रिया बाबा जी बहुत बहुत सति श्री अकाल। सो किसानी संघर्ष दा ते कौम दा आगू उह होना चाहिए जिहड़ा वड्डियां हुकूमतां नूं वड्डियां सरकारां नूं टेबल टॉक दे उपर हरा सके। जे भविख दे विच दिल्ली वल नूं चाले पाउणे पैंदे ने दिल्ली वल नूं जाणा पैंदा तां उह आगू होणा चाहीदा जिहदियां लत्तां भार चलदियां होण लत्तां कमजोर ना होण एक रखण की अपील की गई है। किसान संघर्ष चल रहा है किसान गिणती दे विच वड्डी दे विच पहुंचे हुए ने देखना होगा कि इस संघर्ष दे विच एका किसानां दा कायम रह सकेगा जां फिर इस संघर्ष दा अंत किस तरह दे नाल हुंदा है वह भी नज़र बनी रहेगी। पंजाबी लोक चैनल दे लई संसारदीप सिंह लुधियाणा।